कैरियर का यूनिट है, जब भी ऑन कर रहे हैं ऑन करने पे साउंड आ रहा है। अभी इंडोर में एफसीयू में दूसरा कोई तो है नहीं, एक ही चीज़ है, मोटर लगा हुआ है, मोटर से ही साउंड आ सकता है। इसलिए मोटर खोल कर देखते हैं क्या हुआ है, उसका ब्लोअर खुला है या क्या हुआ है। दोनों साइड का ब्लोअर लाइट डालिए, दोनों साइड का ब्लोअर खुला हुआ है। लिंकी 4 नंबर चाहिए। मोटर खोल के नीचे निकाल लिए हैं, उतार लिए। इसका रोटर भी घिस गया है, दूसरे साइड वाला भी। ब्लोअर का बोल्ट ये भी खुल गया, दूसरे वाला ब्लोअर का भी बोल्ट खुला हुआ है। अभी इसको फिक्स करेंगे नीचे अच्छा से, उसके बाद फिर फिक्स करेंगे, ऊपर लगाएंगे।